अस्सलामुअलैकुम। जैसे कि जानते हैं मैं आपका दोस्त आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आऊँ जिसके अंदर मैं भी आपको रिव्यू करवाऊँगा 2009 मॉडल 125। बहुत ही लोग हैं जो भाई मेरे वीडियो देखते हैं और वो मुझे बहुत ही कह रहे थे कि कोई पुराने मॉडल की वीडियोस लगाएं और हमें वो मॉडल चाहिए। और पुराना मॉडल मैंने एक लगाया हुआ था, भाई को देख के वो कह रहे थे कि बार बार लोग पूछ रहे थे ये बाइक मिल जाएगी, लेकिन वो बाइक सेल हो चुकी थी। आज मैं उन भाइयों के लिए एक नौ मॉडल 125 लेके आया हूँ जिसके अंदर अभी मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा 2009 मॉडल 125 जो टोटल ही जेन्युइन है। जो भाई मेरे चैनल पे न्यू है जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो मुझे सब्सक्राइब कर दें और बेल के बटन पे हल्का सा पुश कर दें जो कि तमाम हाल आने वाली वीडियो मेरी आप सब भाइयों तक आ सके। और जिस भाई को ये वीडियो अच्छी लगे वो मुझे मैसेज और कमेंट्स कर सकता है। अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि मैं बता रहा था अभी मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा 2009 मॉडल 125। ये देखें ये 2009 मॉडल 125 है, टोटल ही जेन्युइन 125 है। ये वीडियो आज मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि कुछ भाई जो है ना वो पुराने मॉडल लाइक्स करते हैं और वो मुझसे बार बार वो मॉडल्स का पूछते हैं और वो मॉडल सेल हो जाते हैं। इसलिए मैं इस मॉडल की वीडियो बना रहा हूँ उन भाइयों के लिए जिस भाई को भी चाहिए हो एक आधे दिन में इसका बता सकते हैं, क्योंकि इस तरह के मॉडल जो हैं जल्दी सेल हो जाते हैं पुराने मॉडल। ये नया मॉडल है, टोटल ही जेन्युइन है। अभी मैं आपको फुल रिव्यू करवाऊँगा। ये देखें टोटल जेन्युइन सामान में है अपने। नंबर भी बहुत ही अच्छा लगा हुआ है इसे। टोटली न्यू है। ये देखें सलेंसर्स, चिमटर्स, इस साइड देखें टोटल जर्मन ब्रांड में है गाड़ी। सीट कोशिश भी बहुत करी हुई है। ये देखें आपको फुल रिव्यू करवाऊंगा। फ्रंट से देखेंगे जर्मन मीटर लगा हुआ है इसे, बड़ी हब में है, नो मॉडल है। इंजन देखें इस साइड से, टोटल जेन्युइन 125 है। ये भाई इसका 60,000 कह रहे हैं। जो भाई इस मॉडल के शौकीन हैं वो लेना चाहें वो रब्ता कर सकते हैं, कमेंट्स में मैसेज करके शॉप का पूछ के देख सकते हैं। अभी आपको ऊपर से भी चेक करवाता हूँ। देखें जी जर्मन चला हुआ 19,000 किलोमीटर।